फायदा आणताय तो दरवाजा बंद केला नाही. मला डाऊट केलं मी बोलला आखी बघून या. वरती गाडी जाते ना, त्या गाडी शिफ्ट टाकतील ना, गाडी वरती जाते ना, त्या गाडी शिफ्ट टाकतील ना. एक ही जगह पे रुकाई थी ना गाड़ी, खाली एक जगह उधर रुके ना, आधा घंटा रुके तो गाड़ी तो अब वो धूप पड़ रही थी, आधा घंटा तो उनको खिला, आधा 1 घंटा हमारे को बनने में लग गया. फिर मैं उतार दिखाने का था तो दोपहर के तो कह रहा हूँ दरवाजा बंद था. तो बाबूजी खाने के लिए नहीं था ना, आपको बोला था लोगों की पूरी लास्ट टाइम में तुम्हारे भाई को दिया ना, वही से भर के लाए, तो कोई डालना नहीं पड़ा.